Namaskar, welcome you all in this beautiful musical evening. It's my privilege to introduce my guru bhai, Shri Ashwin Srinivasan ji, who has gracefully agreed to my request to deliver a lecture on gaiki on the Hindustani classical flute and its playing technique. A brief introduction of Ashwini ji. Indian classical flutist, film composer, music organizer, producer, a very good singer, poet, and a man of many more talents, Ashwin Srinivasan is a child prodigy. Born into a family of musicians, he was initiated into the Indian classical music when he was just 2 years old. Initially, he has started learning sitar from his mother, who herself is a student of Pandit Ravi Shankar's style. But later he chose bansuri. He was trained in techniques of bansuri by Sri Venkatesh Gokhandi ji and Sri Pundalik Shinoy of Bangalore. Later, he also has taken advanced training under legendary violinist Padma Bhushan Dr. Shrimati N. Rajam in Mumbai, who is a pioneer of the gaiki vocal technique. One of the youngest A-grade artists of All India Radio and Surmani Award winner, Ashwini ji has performed in all the major music festivals in India and abroad also, and he has performed in the Sangeet Akashvani Sangeet Sammelan and many more music festivals. Apart from being a performing Indian classical flutist, he is the most sought after seasoned flutist in the Bollywood and also in the Hollywood cinema. He has worked with many legends like Mehndi Hasan ji, Lata Mangeshkar ji, Gulam Ali ji, Hariharan ji, Suresh Wadkar ji, and many more. And these days, he is the integral part of A.R. Rahman ji. There is lot of things he has done, a lot of collaborative work he has done. So I'm not getting a barrier between you and Ashwini ji. You just go through and Google ashwinsrinivasan.com, so you can get lot of information about his accomplishment in the flute. I would like to invite our dean, Faculty of Performing Arts, Professor Rajesh Shah ji, to garner to felicitate the artist with the bouquet. I will request Professor Sangeeta Singh, Head Department of Instrumental Music, to felicitate the artist. Thank you, sir. Thank you. I will request Rakesh. Prem Kishore, sir, please come and felicitate the tabla player here, Dr. Rajneesh Tiwari ji. And also to Ashwini ji with the garland. Now it's over to Ashwini Srinivasan ji. These things, this honor may not be physically heavy, but it has placed a very heavy burden of responsibility on me. And main aaj zyada tar English mein baat karne ki koshish karunga, ताकि सभी को समझ में आए, बीच में हिंदी इंग्लिश साथ मिला के. आई होप आई एम वर्दी ऑफ ऑल ऑफ दिस अटेंशन. निखाई में से मैं इसको आई वॉन्ट मेक इट अ लिटिल इनफॉर्मल एंड थोड़ा मजाकिया किस्म का, ताकि दैट्स वन वे आई हैव रियलाइज दैट सीखने सिखाने में जब ह्यूमर इन्वॉल्व होता है तो बहुत ज़्यादा याद रहता है.
और मैं इसको थोड़ा कोशिश करूंगा कि मेरे ब्रांड ऑफ ह्यूमर को इसके अंदर ले आऊं। थैंक यू ऑल माय सीनियर्स, संगत जी थैंक यू फॉर दिस अपॉर्चुनिटी आल्सो एंड गाय की अंग एक तो शास्त्रीय संगीत के कॉन्टेक्स्ट में अगर देखा जाए तो एक उसका एक महत्व है, और खास करके ऑब्वियसली गायकी अंग जब हम कहते हैं तो इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक के लिए होता है। गाना तो गायकी अंग में ही होता है, गाना तंत्रकारी अंग में, शायद वो ध्रुपद अंग से आया है तंत्रकारी अंग, तो वो ये अंग जो है ये सारा इट्स अ मैटर ऑफ टेस्ट आई गेस। मेरे लिए जहाँ तक मेरा निजी सवाल गया, आई वॉज मोर ड्रॉन टूवर्ड्स द गायकी शैली ऑफ प्लेइंग एंड तो भाई साहब गुजरा। सो हाउ मेनी ऑफ यू आर फ्लूट प्लेयर्स हियर? इफ यू मे, या ओके, अच्छा ठीक है, तो वेरी नाइस, वेरी नाइस। So I will start off with some basic technical things because majority of us are flute players. But उसके अलावा मैं ऐसी कुछ चीज़ें बताने की कोशिश करूँगा जो it may be applicable in other instruments also. And these are all my personal discoveries. This is not cast in stone. Nothing is cast in stone. We all have to discover. I guess music is one of those. It's a journey. It's a spiritual journey, and it's a divine journey. Whether you believe in God or not, it's a divine journey. There's a divinity to the whole process of music which cannot be taken away from it. So jo awaaz mein aaya wahi aana chahiye, bas aur kuch nahi. There is Gaiki Ang and what he just played also. If you have heard the sound. So your human voice, and it's all pervasive. Or किसी भी instrument में Gaiki Ang बजा सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। जरूरी नहीं कि सितार हो तो फिर, क्योंकि उसमें sustain नहीं मिलता, गाना नहीं हो सकता। नहीं, sustain के साथ आप Gaiki बजा सकते हैं। बहुत सारे ग्रेट्स हैं जिन्होंने गायकी शैली इसमें बजाई है, और बांसुरी शायद सबसे ज़्यादा नज़दीक है क्योंकि इसमें सांस भी इन्वॉल्व होता है, वॉइस के सबसे ज़्यादा नज़दीक होता है। सो आई विल स्टार्ट विद द टेक्निक एंड देन आई विल स्पीक अबाउट सम एप्लीकेशंस दैट कैन बी अडैप्टेड व्हिच आई काइंड ऑफ पर्सनली डिस्कवर्ड ओवर माय जर्नी एंड व्हिच इज स्टिल ऑन गोइंग। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली, जब दो हाथ आते हैं ना, यहाँ पे सभी को पता है, ये हम हिंदुस्तानी शैली में इस पोजीशन को हम सा मान के चलते हैं, तो यहाँ ये जो है कि बहुत, मैं कहूँगा कि एक बुरी आदत लग जाती है हम लोगों को शुरुआत में, बिकॉज दिस हैंड इज फ्री, हम ये करने लग जाते हैं कि अब ये बहुत आसान है करना, इट्स वेरी इजी टू डू बिकॉज द हैंड इज फ्री। बट अगर यही चीज आपको रे में करना हो तो कितने लोग कर पाएंगे? कोशिश करके देखिए, और रे पे रे सारे नहीं होगा, रे कोमल रे शुद्ध नहीं होगा, क्योंकि सा नी सा का जो डिस्टेंस है वो एक हाफ नोट का डिस्टेंस यहाँ पे भी होगा, तो वो होना जरूरी है। या तो ये करिए या वो मत करिए। Am I making sense? अब मत करिए, मैं ये ऑर्डर नहीं दे रहा हूं, मैं बोल रहा हूं कि अपने आप को ये चैलेंज करके देखिए कि मैं इसको अवॉइड करके मैं कितना क्या कर सकता हूं, या अगर मुझे ये बजाना ही है तो ये मैं 12 के 12 पोजीशंस में इसी चीज को कैसे बजाऊंगा। ये मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि एबिलिटी में अगर
बाउंड्री हो, खास करके बांसुरी में एक होता है कि ये उंगली जो है, जहाँ ये रिंग फिंगर जिसको बोलते हैं, रिंग फिंगर यूजुअली थोड़ा वीक होता है बाकी उंगलियों के मुकाबले, वे रिंग फिंगर वीक होता है, और जो यहाँ नहीं बच पाता वो यहाँ बच जाता है। तो हम क्या करते हैं, निषाद का पोजिशन तो चेंज नहीं हो रहा, तो निषाद में ज्यादा बातें कहने की कोशिश करते हैं। ऐसे कई राग हैं जहाँ पे निषाद का प्रयोग इतना ज्यादा नहीं होता, जहाँ धैवत का प्रयोग होता है, कोमल धैवत का होता है, या कोमल ऋषभ का होता है, या मध्यम का नहीं होता, तो वहां क्या करेंगे, नहीं बजाएंगे राग को, वो तो फिर फिजिकली चैलेंज हो गया ना एक तरीके से। फिर तो 12 के 12 सुर, अगर 12 के 12 पोजीशंस में अगर किसी को भी सा मांग के चले तो वही असर आना चाहिए आपके भजन में। वो तभी आएगा जब आपकी एबिलिटी खुलेगी, आपके उंगलियों में फ्लेक्सिबिलिटी आएगी। अब जब एबिलिटी खुल जाता है तो फिर हम सोचने भी लगते हैं कि मैं ये भी बजा पाऊंगा। अच्छा आता भी है, ख्याल भी आता है, आमद भी आती है, उस चीज को हम एग्जीक्यूट करने की कोशिश करेंगे। जब अगर हाथ बंधे हों तो हम सोच बांध लेते हैं कि मुझे यहीं बजाना है, मैं मुर्की सापे बजाऊंगा, ये ज्यादा होता है। और एक और चीज है, मेरे गुरुजी वेंकटेश गुरुजी जी ने, रिकॉर्डर इंस्ट्रूमेंट होता है वेस्टर्न क्लासिकल में, जो कॉन्सर्ट फ्लूट के पहले शुरुआत में वो रिकॉर्डर की ट्रेनिंग मिलती है, जिसके अंदर थंब होल होता है, जो वेंकटेश जी ने पहले इंट्रोड्यूस कराई थी, वो खुद सेल्फ टॉट बांसुरी वादक हैं, तो उन्होंने इस चीज को प्रयोग में लाया। और कईयों को लगता है कि इसके होने से मेरा सारा हाथ खुल जाने वाला है, ये जिन्होंने इसको यूज नहीं किया उनको इसकी बाधा के बारे में नहीं पता। अब आपको अगर ये पंचम बजाना है ऊपर का, इनमें ये That's what it does. But what you're not seeing is when I'm playing panjam, my hand is not even touching my flute. I'm holding the flute with these two fingers. Just these two fingers. वो गिरने वाला नहीं है। और उसके अलावा यहाँ पे rest होता है। So ये जो flexibility आती है, हाथ पूरा खुल गया आपका। यहाँ पे जो बजाना हो बजा लो, जैसे बजाना हो बजा लो, ये फ्लेक्सिबिलिटी होना बहुत जरूरी है। Am I making sense so far? Anybody has to ask, you can please interrupt me and ask, because that point वहाँ से फिर आगे निकल जाएगी उसके बाद बात। तो किसी को भी कुछ भी लगे तो प्लीज पूछिएगा, क्योंकि ये एक कैसे कहें, बड़े ही हम्बली इस चीज को अगर मुझे व्यक्त करना है, तो जब मैं अम्मा जी के पास सीखने गया था तो मेरे लिए टेक्निक बड़ा चैलेंजिंग हो गया था, क्योंकि वायलिन में फ्रेट नहीं है, प्लस स्ट्रिंग में लिमिटेशन नहीं है, वहां मध्यम पंचम कटता नहीं है, हम लोगों को कटता है, इसमें मध्यम पंचम का ऑक्टेव शिफ्ट होता है, तो वो जो वहां पे लिमिटलेसली उनका जो पॉसिबिलिटीज है, वो पॉसिबिलिटीज बांसुरी में ले आना इनिशियली टेक्निकली बहुत चैलेंजिंग था, अभी भी काफी हद तक चैलेंजिंग है, लेकिन एक कुछ कुछ चीजें खुल गई है, एक खोज हुआ है मेरी तरफ से, मैंने पर्सनली कोच किया। आई डिडंट वांट टू फॉलो अनदर गायक यंग बांसुरी प्लेयर, आई वांटेड टू क्रिएट समथिंग, इट जस्ट हैपेंड, आई डोंट नो इफ आई शुड पुट इट दैट वे बिकॉज़ इट साउंड्स अ लिटिल पॉम्पस, बट आई डोंट मीन टू बी दैट, आई जस्ट वांट टू शेयर दिस एक्सपीरियंस विद एज मेनी पीपल एज पॉसिबल, दैट ये जो डिस्कवरी, कुछ कुछ चीज़ों की डिस्कवरी हुई है जो यूनिक है इस टेक्निक, इस पर्टिकुलर प्लेइंग अप्रोच से। सो ये लिंक टूट गया। हाँ, तो वो जो फ्लेक्सिबिलिटी है और खुलना होना चाहिए हर जगह, हर पोजीशन में। अब मैं इसको एक छोटा सा एक उदाहरण देता हूँ। सबसे आसान राग बांसुरी में है कौन सा? सबसे आसान बांसुरी में राग कौन सा है? यमन। क्योंकि इसमें हाफ नोट नहीं होता है ना, अटकता नहीं आदमी, रियाज कर ले सपाट की तो ये आसानी से आ जाती है। ये चीज अगर भैरवी में बजाने बोलो तो नहीं होता। तो
मैं जरा इस चीज को भंग करता हूं। डी की बांसुरी है, चैलेंज है। सारी जगह शुद्ध हो गए। अब एक कोशिश ये करते हैं, एफ एफ को सा मान लिया लेकिन बज रही है ई की बांसुरी। ई की बांसुरी क्यों? क्योंकि हमको ई में ए पोजीशन में सा मिलता है, इसके लिए ई की बांसुरी। अगर मैंने इसको डिस्कनेक्ट कर लिया दिमाग में कि ये मेरा सा है, मैं सिर्फ साउंड पे अगर जाऊं challenging to keep track of कौन से सुर में है हम, ये वो। बट ये वही बात होगी कि जो फ्रेटलेस इंस्ट्रूमेंट्स में जो बजाते हैं, जैसे वायलिन सरोद हो गया, उनके लिए फ्रेट का पोजीशन तो है ही नहीं ना, तो हम क्यों इसका आधार ले लें? ये मुझे आसान पड़ रही है, यमन बजाऊंगा मैं भैरवी नहीं बजाऊंगा, या कोई दूसरी ऐसी राग है जहां मुझे केदार मध्यम पंचम कटता है, तो हम केदार बजाते ही नहीं बांसुरी में। कोशिश तो करके देखो, केदार की पकड़ ही वो है ना, ये तो आएगा ही नहीं फिर बांसुरी में, कैसे होगा? सो उस चैलेंज को ओवरकम कैसे करना है? सो नाउ आई एम गोइंग टू गो, इफ यू वांट टू प्ले गायकी और इफ यू वांट इवन अप्लाई सम फॉर्म ऑफ गायकी अंग गायकी शैली इन योर प्ले, तंत्रकारी भी उतना ही मुश्किल है, लेकिन ये नया है, इसीलिए कंपैरेटिवली थोड़ा नया है। बहुत कम बजाते हैं, प्रसन्ना फैमिली जी है वहां पे दिल्ली में, वो बजाते हैं, या प्रवीण भैया बजाते हैं। तो उस चीज को यहां से खोलना पड़ेगा आपको, क्योंकि हम यहां से बनते हैं, हम यहां से नहीं बनते। टेक्निकल बांधना जिसको बोल रहे हैं, टेक्निकली हम यहां से बनते नहीं है, हम बनते यहां से हैं, क्योंकि ये जब खुल जाएगा तो फिर ये बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हाथ में निकलने शुरू हो जाएंगे। तो एक तो हो गया ये पंचम का होल, काफी लोगों को लगता है कि पंचम का होल है तो सारा ही खुल गया। तो मैं तो यमन जब मैंने कोमल इशा से बजाया तो पंचम का होल यूज ही नहीं किया मैंने, तो सिर्फ एक पोजीशन से नहीं, 12 के 12 पोजीशंस एक जैसे होनी चाहिए, तब जाके अगर आपने सरस्वती वीणा का वो जो फ्रेडबोर्ड देखा है तो आपको सा कौन सा वहां मिलेगा ही नहीं, या गिटार पे आप फ्रेटबोर्ड देख लो, वहां पे कोई भी आपको सा का स्थिर एक आधा स्तंभ नहीं मिलता आपको। इट इज अनलिमिटेड इन इट्स पॉसिबिलिटीज, और फ्रेटलेस है तो उससे भी अनलिमिटेड हो गए। आप श्रुतियों में बजा सकते हैं, खेल सकते हैं, सारा कुछ हो गया, तो इसमें क्यों नहीं हो सकता?
तो उस चीज को अगर हम सोच में खोलें तो ये हाथ में खुलना ज्यादा हो जाएगा, ज्यादा आसान हो जाता है, ऐसा मेरा मानना है। यहां तक मेरी स्टडी खत्म हुई, इसके आगे मैं स्टडी कर रहा हूँ, मैं भी कर रहा हूँ, बट दिस इज दीज आर द बेसिक्स। इफ यू हैव एबिलिटी कैन बाइंड योर थॉट एंड कन्वर्सली इफ यू आर एबल टू थिंक यू विल फाइंड द एबिलिटी टू प्ले इट, यू फाइंड द टेक्निकल, यू नो, यू विल ओवरकम द टेक्निकल हैंडीकैप दैट इट पोसेस। एनीबडी हैज एनीथिंग टू से, आस्क। किसी को चाय वाय पीनी है? कुछ पूछना है? हाँ सर, वो हिंदुस्तानी और कर्नाटिक सारेगामा पालानी से तो बेसिक है, वो डिफरेंस क्या है सर? मतलब बेसिक प्रैक्टिस क्या है, वो दोनों का अलग है? दोनों की प्रैक्टिस क्यों करना चाहते हैं सर? वो नुआंसेस के लिए। नुआंसेस में क्या होता है ना बेटा कि शैली बहुत अलग है, दोनों शैलियों में बहुत अंतर है और दोनों शैलियों की हिस्ट्री में ही काफ़ी अंतर है। एक दरबारी संगीत हुआ है, एक मंदिर का संगीत हुआ है, और एक, यू नो, दोनों के गायन में वादन में बहुत ये है। तो अगर बांसुरी में अगर आप डिफरेंस अगर ढूंढना चाहें तो दे आर बोथ टू डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स ऑल टुगेदर। इस बांसुरी और कर्नाटिक बांसुरी में जमीन आसमान का फर्क है। एक तो शुरुआत ही होता है, यहाँ आठों उंगलियाँ यूज होती है कर्नाटिक में, और उनका षड्ज हमारे ऋषभ वाले पोजीशन से होता है। ये तो बेसिक है। हाँ, एट होल्स, एट प्लेइंग टॉप होल्स। अब इसमें उसको ये सेवेंथ होल आ गया, इसमें तो छह ही है वैसे देखा जाए तो। ट्रेडिशनल बांसुरी में तो छह होते हैं। एक कुछ लोग ये मध्यम, जिनकी उंगली बहुत लंबी होती है वो यहाँ का मध्यम यूज कर लेते हैं, और मैं यहाँ का एक सेवेंथ होल यूज करता हूँ। बाकी ये तो ट्यूनिंग के होल्स हैं, ये तो प्लेइंग वाले होल्स हैं ही नहीं। कर्नाटिक शैली में आठ होल्स होते हैं। एक तो छोटी होती है और उसका ये जो थिकनेस होता है ना बांस का, वो और मोटा होता है। तो उसके सरगम के प्रैक्टिस के बारे में मैं आपको नहीं बता पाऊंगा क्योंकि मैंने किया नहीं इस चीज को। बट यहाँ पे आप मेरे, जहाँ तक अगर आप मुझसे पूछें तो मैं कहूँगा कि आप तानपुरे का साफ बदल के हर जगह से आप सरगम की प्रैक्टिस करिए तो वो हाथ खुल जाएगा, भले आप पंचम यूज करें ना करें। जो बोल है तानपुरे का सा, अगर जैसे अभी मैंने आपको दिखाया, कोशिश करके पहले अटेम्प्ट में, जैसे हमारा ये जो मेन स्केल जो बच जाता है इस सा के पोजीशन से, वो हर जगह से नहीं बजेगा, इनिशियली तो नहीं बजेगा क्योंकि यहाँ पे बंधे हुए हम कि हमारे लिए सा ये है। अब आप कोमल ऋषभ बजा रहे हो, कोमल ऋषभ से अगर यमन सोचोगे तो आप पहले कोमल ऋषभ, फिर नहीं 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 उसको रे, फिर नहीं वो तो कोमल उद्धार हो गया, नहीं तो कंफ्यूजन हो गया, ऐसा नहीं। तो आपको हम मूर्छना ही कहिए पर मूर्छना ना करके, क्योंकि मूर्छना में हम सिर्फ फिर भी एक सा का एक आधार स्थान पकड़ के फिर उसको मूर्छना करते हैं ना। यहाँ आप सा का आधार स्थान ही बदल करिए, बदल दीजिए। आप इसी को अगर सा मानते शुरुआत से, अगर पहले से आपको किसी ने बता दिया होता आपके गुरु ने ये सा कोमल रे का पोजिशन सा है, तो फिर ये जो सा पोजिशन है ट्रेडिशनल वो हमें कंफ्यूजिंग हो जाता है। ऐसा सोच के देखिए, डज इट मेक सेंस? डज इट मेक सेंस? अगर किसी ने आपको बोल दिया कि तीव्र मध्यम का पोजीशन सा है, दिस इज योर सा, ऑल ओपन इज सा, मेक सेंस? इट कुड हैव बीन। तो आप सभी भैरवी बजाना शुरू कर देंगे पहले, क्योंकि वो सबसे आसान हो जाता है ये पोजीशन से। यमन कोई नहीं बजाएगा उसके बाद। तो ये सोच में अगर हम उसको उल्टी करके, उसका अगर परिवर्तन करके, उसको अगर हम मेंटली अगर इफ वी चेंज द परसेप्शन ऑफ द होल थिंग, पर्सपेक्टिव ऑफ द होल थिंग, देन इट विल ओपन अप 11 मोर पॉसिबिलिटीज। एक पॉसिबिलिटी तो ये साथ से हो गया, और 11 और पॉसिबिलिटीज खुल जाती हैं उसमें। और मैंने पन्नालाल जी को बजाते हुए देखा नहीं है, लेकिन उनके प्ले में मैंने देखा है कि जब वो भैरवी बजाते थे स्केल चेंज करके बजाते थे, था को कभी सा मान लिया, कभी ऋषभ को सा मान लिया, फिर दूसरा फ्लूट चेंज कर लिया नीचे ऑक्टेव के लिए। उसको भी अगर काउंटर करें, उस चैलेंज को भी अगर काउंटर करें, तो एक ही सा से हर जगह से कैसे बजा जाए? हम शास्त्रीय संगीत तो बजाते ही हैं, कभी कभी बहुत लोगों को
लाइट म्यूजिक भी बजाने का अवसर मिलता है वहाँ पर। और भी शैलियाँ हैं जो एक ही इंस्ट्रूमेंट में बजाई जानी चाहिए। फिर वो तो बांसुरी में बोलेंगे, फिर आप इसमें क्लैरिनेट बजाओ या ओबो बजाओ उसके, या कॉन्सर्ट फ्लूट की फ्रेजेस बजाओ जो इंग्लिश फ्लूट में होते हैं। वो 12 के 12 सुर उनके फिक्स होते हैं, हमारे कैसे सिर्फ यहाँ पे 6-7 हैं, वहाँ पे 12 के 12 सुर फिक्स हैं, तो उसको कैसे ओवरकम करोगे? तो कोई भी सुर अब उनके फ्लूट में तो एक ही फ्लूट होता है उसका, तो कोई ट्यूनिंग हर ई की बांसुरी में अलग ले लो, डी की अलग ले लो, ऐसा तो नहीं होता उनके, तो एक ही फ्लूट होता है, हर कोई स्केल बजा लेते हो, तो हम क्यों नहीं बजा सकते? दिस इज द बेसिस ऑफ द होल आइडिया ऑफ दिस टेक्निक। तो अब उसमें क्या हो गया, एक बार आपके 12 के 12 जगह पोजिशन आपकी खुल गई मैंने बजाने के लिए, तो फिर आप कोई भी शैली बजा सकते हो गायकी हम, तो ठीक है, फिर तो एक ही वो एक बात हो गई। फिर You've opened the instrument up for many more possibilities than just one style of playing. यहाँ तक बात जम रही है, आपको पट रही है बात? ठीक है। Anything, anybody? मैं बड़े बचपने की बात बोलूंगा इस सवाल के जवाब में कि टाइमर तो आप सभी के पास किसी न किसी साधन में होगा, या तो फोन में होगा, वॉच घड़ी होगी जिसमें वो सेकंड दिखता है। चैलेंज करके देखिए कि आप कितने लंबे समय तक एक सुर को बजा पाए। क्यों बिगड़ना चाहिए? जोर से हाँ। देखने में क्या देख रहे हैं? टाइमर के टाइम से सामने लगा था। टेबल रख लो यार, या किताबें रख लो, जो भी होगा तुम्हारे पास तो सामने दिखाई देगा। पोजीशन नहीं बिगड़े, कंपोजिशन की जगह उसको इंपोजिशन बना दो। मैं बच्चों की तरफ से कहना चाहूंगी, कभी तो ये लगता है कि हम जब जिस एज में लोग अपना प्रैक्टिस करते हैं तो कुछ चीजें इस दौरान नहीं समझ में आती। जब हमारे एज होते हैं तो लगता है ये चीज अगर हम उस उम्र में अगर हमको कोई बता देता तो आज हम मेरा लेवल कुछ ऊंचा होता। ये जो अभी तक मैंने जो बताई ये तो मुझे हमेशा ही लगता है कि काश मैं शुरुआत से अगर पता चल जाती तो अच्छा होता। लेकिन दैट हैविंग सेड, एक अगर गलती हो गई हो तो माफी चाहता हूँ मैं, लेकिन ये मेरा मैंने इसको ऐसे भी एक्सपेरिमेंट करके देखा है कि इंस्ट्रूमेंट को ना गर्लफ्रेंड की तरह देखो। मैं ये बच्चों लड़कियों से भी बोलूंगा ये कि गर्लफ्रेंड की तरह देखो, क्योंकि वो लड़के अलग स्वभाव के होते हैं, लड़कियां स्वभाव की अलग होती हैं। तो और लड़कियों में वो समझ है कि वो लड़कियों को कैसे देखते हैं और लड़कों को कैसे, लड़कों में वो समझ आएंगे नहीं, लड़कों में सिर्फ एक ही तरीके का समझ होता है। ये इसको ना जब पहला प्यार होता है ना, जो सभी ने किया होगा, मैं थोड़ा सा फिल्मी बात कर रहा हूँ लेकिन इसके पीछे का आप प्लीज आपको समझ में आएगा मैं क्यों बोल रहा हूँ। इसको समय देना बहुत जरूरी होता है, ये रूठ जाती है। आपने समय नहीं दिया तो वो रूठ जाती है, वो आपसे बात करेगी, कभी बात नहीं करेगी, आवाज नहीं निकलती। इसको समय देना सबसे ज्यादा जरूरी है। आपने गर्लफ्रेंड को एक दिन मैसेज नहीं किया, अगले दिन वो तो बोलेगी आई एम नॉट टॉकिंग, डोंट टॉक टू मी, ये होता है इसके साथ। और ये आप सभी में अनुभव हुआ होगा, ये
इसको समय देना जरूरी है, और जितना ज्यादा समय अभी उसके साथ, जिस दिन डेट पे निकल गया सुबह 6 बजे निकल गया वहां पे लेक के पास, वहां गए फिर आइसक्रीम खिलाया, फिर मिठाई ये करा वो करा, रात को फिर घर के नीचे छोड़ने जाने तक उसके बाद भी मन नहीं करता तुमको आज मैं छोड़ दूंगा। ये वो होना चाहिए। वहां अगर हो सकता है तो यहाँ क्यों नहीं हो सकता भैया? तो जितना आप उसके साथ समय बिताओगे उतने उसके अंदर की खूबियां आपको नजर आएंगी। उसके अंदर की खामी नहीं होती, आपके अंदर की कम समझी उसकी खामी बन के आप में दिखती है, उसको आपको ओवरकम करना है। आपको एक्शन फिल्में अच्छी लगती है, उसको एक्शन फिल्म अच्छी नहीं लगती, तो आपको लगता है यार इसके साथ मैं कैसे जिंदगी निकालूं, मुझे तो एक्शन फिल्म देखनी है। अब एक्शन फिल्म के टाइम मैं इसके साथ नहीं रहूंगा, ऐसा थोड़ी होता है। तो ये उसकी कमी नहीं है, ये आपके उसके उसको समझने में एक कमी है कि उसका जवाब क्या होगा, तुमको किस किस्म की फिल्में अच्छी लगती है, फिर मैं वो देखने शुरू करूँ। मैं एक्शन फिल्म ठीक है वो भी है कभी, तो वो तो होगा ही, ये तो वहाँ लड़का लड़की की बात हुई। यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि जो खामी होती है ना, जो कमी होती है जिसको, वो ओवरकम करने के लिए जब आप जितना आप उसके साथ समय बिताएंगे उतना आपको अपनी कमियां उसमें नजर आएंगी, उनको फिर पूरा करने के लिए और समय बिताना पड़ेगा। तो फिर सांस की वही बात हो गई कि आप अगर मेरा दूसरा क्लास था वेंकटेश जी के घर पे, और उन्होंने बच्चा 6 or 7 तो बच्चों को कैसे सिखाते हैं ये उनमें वो देखिए, उन्होंने चैलेंज किया है, साहब आ जाओ मेरे साथ, साहब मेरा ये चार पांच सेकंड में खत्म। अब वो स्थिर एकदम साफ करके चल रहे हैं और मैं अच्छा घड़ी मेरे सामने ही उतार के फेंक दी उन्होंने, देखना सेकंड देखना करके टाइमिंग देखना, और वो आंख बंद करके उनका साथ चल रहा है। मैं देखा 15-20-25 अच्छा आधा मिनट के ऊपर हो गया, अभी भी बज रहा है बज रहा है बज रहा है, 47 seconds ही हेल्ड ऑन टू दैट साहब, और ऐसे ही, ऐसा नहीं कि सांस तैयार करके छाती फुला के, ऐसे ही 47 सेकंड्स का सावध किया उनसे, मैं देखते रह गया। अच्छा उन्होंने कंपटीशन चैलेंज दिया था, अब मैं हार गया उसमें, उस वक्त तो गुरु शिष्य वो सब तो था ही नहीं, 6-7 साल के बच्चे, तो वो भी वैसे ही सिखा करते थे मुझे, तो अब भी बजाओ तुम वापस बजाओ, कितने तुम्हारा कितना सेकंड हुआ, तो मैं 5 नहीं 4 मैंने देखा तुम्हारे 4 सेकंड हुआ, तो वहीं चोरी पकड़ी गई, बोला बजाओ अगले हफ्ते आना फिर मुझे बताना, कम से कम 15 सेकंड चाहिए। तो एक हफ्ता मैं लग गया उसके पीछे, सांस फूल रही है, चक्कर आ रहा है, पता नहीं क्या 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 क्या, उसके बाद फिर जा जा के फिर 12-13 सेकंड तक की डिस्टेंस लेंथ पूरी हुई। अब मैं उनके पास क्लास नहीं जाऊँगा, मेरा 15 सेकंड पूरा नहीं हुआ, गुरु जी मैं नहीं आऊँगा आज, नहीं आ जाओ बजेगा, तुम यहाँ आओगे तो बजेगा, और वहां जाने के बाद 15 सेकंड बजा उस दिन, क्योंकि उसके पहले का जो एक हफ्ता 10 दिन था उसके ऊपर मेहनत हुई है, स्कूल से आते ही लग गए काम पे, एक एक सवा सवा घंटा कहाँ गया पता ही नहीं चलता था, क्योंकि वो क्या हो गया उन्होंने उसको चेंज कर दिया, उसको प्रैक्टिस और रूटीन और स्ट्रक्चर और उसको ना एक्सरसाइज नहीं दिया उन्होंने, उसको चैलेंज बना के ना खेलने का साधन बना दिया। So we can all visit our childhood in our heads right now. It doesn't matter. फिर हम बच्चे हैं या बड़े हैं फर्क नहीं पड़ता, हमारे अंदर का बच्चा हमेशा जागा रहता है। तो उस बच्चे को विजिट करें और उस उम्र में हमने क्या क्या चैलेंजेस देखे हैं। सबसे पहले गेंद पकड़ना नहीं आता था, बच्चे गेंद नहीं पकड़ पाते, जो देखते फिर हाथ बंद कर लेते हैं, गेंद पकड़े ही नहीं, गिर गया नीचे। फिर 5वें 6वें 7वें टाइम के बाद फिर वो फाइनली एक बार पकड़ा, फिर देखते हैं कि किसी ने देखा कि किसी ने नहीं देखा। वो प्रोसेस होता है, बच्चा जब 1 साल का बच्चा होता है चलना शुरू करता है, पहली बार तो गिरता ही है, फिर पकड़ के खड़ा रहता है, फिर डोलता है, फिर वापस गिरता है, फिर 3-4 बार के बाद फिर बड़ा टेंडर रहे। आज आप लोग चलते दौड़ते हैं फिरते हैं क्या क्या करते हैं, किसी को ये नहीं याद रहता कि मैं सीखा कब और कैसे, कैसे वो ग्रोथ कैसे हुआ हमें अभी याद नहीं रहता। आज भी थोड़ी ना बच्चों की तरह गिरते हैं, तो सिस्टम में इंग्रेन हो गया। वही चीज, द सेम थिंग कैन हैपन हियर आल्सो, कि अंदर के बच्चे को विजिट करिए और वो सारी चीजें वापस उसके अंदर से खेल खेल के खेल समझ करके, और समय बिताना सबसे ज्यादा जरूरी है।
इस पे तो कोई राय ही नहीं, दो राय नहीं इसमें. यू हैव टू स्पेंड एज मच टाइम विद योर इंस्ट्रूमेंट एज यू कैन. और ऐसा कैंपस, ऐसे गुरुजन, ऐसा माहौल. मैं यहाँ आकर के मैं एकदम भावुक हो गया था कि मैंने कहा एक तो मेरे गुरु माँ यहाँ नहीं है और ऐसे ही वो भी रही होंगी और मेरे लिए वो मैं उनके सामने ज़्यादा बात नहीं कर पाता. और it has been a very very emotional journey for me just this last half an hour 45 minutes just coming into this room and seeing this and suddenly seeing oh yahan baithana hai fir oh shawl pehenna hai poor maine nahi ye mujhe wahan baithna hai main yahan baithne ke layak nahi hu. So ye jo cheez hai aisa ek aapko itna acha avsar mila hai ki I think we should all make use of it. Isko exploit in the right sense of the word कर लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ से हम बाहर जाने की जल्दी में रहते हैं. बाहर जाने की जल्दी में ना रहिए, ये वक्त नहीं मिलेगा वापस. 3 साल में कोर्स कंप्लीट है, जो भी होगा यहाँ पे डिटेल नहीं मालूम, बट जो भी यहाँ से बाहर जाने की जल्दी में मत रहिए. बाहर उतने ही समय में जाना है आपको 4 साल, लेकिन 4 साल को 4 पूरे साल के हिसाब से जीजिए. जिए आप दिन के 4 घंटे यहाँ बिता दिए, फिर बाहर गए कहीं टाइम पास कर लिया, इसके बाद दोस्त को मिल लिया, जो भी वो सारा तो होना ही है 4 साल के बाद यार. वो होना ही है, वो कहीं नहीं जाने वाला, क्योंकि वो मन के अंदर है ही हम सब में कि मजे लेने हैं, बाहर जाना है, फिल्में देखें, जो भी करना है, मतलब मना नहीं करता, वो करना ही है. बट ये समय उसके साथ आप बार्गेन मत करिए. ये समय सबसे ज्यादा इनवैल्यूएबल टाइम है. ये जितने भी साल आप जितना भी समय यहाँ निकाल रहे हैं, आप जो डिप्लोमा भी अगर कोर्स कर रहे हैं उसके बाद भी, यू आर एन अलमनस ऑफ दिस इंस्टीट्यूशन, यू आर वेलकम हियर ऑलवेज, आई अंडरस्टैंड. यू कैन कम बैक, यू कैन स्पेंड टाइम. ऐसा वातावरण कहाँ मिलेगा? कहीं नहीं मिलेगा, कहीं नहीं मिलेगा. मैं तो सब छोड़ चढ़ के आया हूँ. मैं वो भी कहानी बताऊंगा. मैं गाड़ी लेके निकल गया बम्बई से. मुझे बहुत अच्छा लगता है ड्राइव करना. मैं बम्बई से इस बार भी निकला हूँ. मुझे वो शहर अब कम भा रहा है और मैं किसी चीज़ की खोज में हूँ जिसका मुझे पता नहीं है. और ये मैं बड़ा सेंटली हीरोइक ये नहीं कह रहा, मैं मन की बात बोल रहा हूँ आपसे कि मैं पता नहीं किस चीज़ की खोज में निकला हूँ. मैंने दीदी को फोन किया, मैंने दीदी मैं शायद बनारस आऊँगा, मुझे पता नहीं है. नागपुर होते हुए वहाँ से भुवनेश्वर चिल्का लेक के पास जाके बैठ गया 3-4 घंटे बैठ के बाजार. फिर धूप चढ़ गई तो फिर अस्वस्थ होने लग गया, तो निकल गया वहाँ से गाड़ी में बैठ के वापस. कलकत्ता आया, वहाँ से फिर यहाँ आना हो गया. यहाँ से पता नहीं आगे कहाँ जाऊँगा. किसी चीज़ की खोज में हूँ. घर चल रहा है, पता नहीं, भगवान संभाल रहे हैं. घर चल रहा है अपनी तरफ. बीवी अभी भी घर पे है. तो जोक्स अपार्ट, ये समय नहीं मिलता. व्हेन आई कम हियर टू सी दिस, आई विश आई हैड दिस अपॉर्चुनिटी इन माय यंगर डेज टू डिस्कवर ऑल दिस विद अ फैसिलिटी, विद गाइडेंस ऑफ गुनीजन गुरुजन, जो अपने तजुर्बे को आप पे वो अपना सिखा पाए और उसमें से आप अपना एक अलग स्टोरी बनाएं. अच्छा, म्यूजिक एक और चीज़ है. मैं थोड़ा सा ऑफ द टॉपिक जाऊंगा. म्यूजिक, डू म्यूजिक टू टेल योर स्टोरी. यू कांट टेल अनदर पर्सन स्टोरी बेटर देन दैट पर्सन. सो प्लीज डोंट टेल अनदर पर्सन स्टोरी. इसमें अम्मा जी का एक बहुत बड़ा मेरे ऊपर उनका हाथ है कि उन्होंने कहा कि तुम मुझे कॉपी मत करना वासुरी में. तुम टेक्निक से तुम ले, जितना तुम यहाँ से अब्जॉर्व कर पाओ, जितना तुम यहाँ से यू नो व्हाट एवर यू कैन टेक फ्रॉम दिस टेक्निक, इफ यू कैन ऑब्जर्व इट, बिकॉज तुम्हारे अंदर वो ब्रेन है जो टेक्निक समझता है वायलिन की. मैं सितार भी बजाता था तो मुझे फ्रेट पोजीशन के हिसाब से मुझे डिस्टेंसेस उसकी फिजिक्स मुझे पता थी वायलिन की. तो वो जब मैं सामने बैठ के देखता था तो ये यहाँ पे अप्लाई करना, आई हैड टू कन्वर्ट इन माई हेड कि मैं इस वोकैबुलरी को यहाँ कैसे लेके आऊँ, यहाँ पे इसकी वोकैबुलरी अपनी एक अनोखी कैसे बनाए. The first thing she actually told me was, मुझे तुम कॉपी करने मत बैठना क्योंकि फिर वही हो जाओगे तुम. फ्लूट में तुम मेरा वायलिन बजाओगे, नहीं जरूरी नहीं है, वो तुम्हें बजा ही रहे मेरे वायलिन पे, तुम्हें उसकी जरूरत नहीं है करने की, तुम अपना बनाओ. So you have to tell your story. If there are 15 flute players here, 15 flute players don't have to sound the same. They don't already. They don't. You can never sound the same. आप कोशिश करके भी नहीं कर सकते वो चीज़, तो फिर आपको दिमाग से उस चीज़ को ताले सारे खोल दीजिए. किसी भी चीज़ से बांधने की जरूरत नहीं आते आपको कि मैं यहीं बजाऊंगा, ये मेरा होगा. म्यूजिक इज अ मच बिगर कैनवस, मच बिगर
art form than you and I can ever realize. And the more you realize, the more you will feel humbled by it. So, यहाँ पे डायलॉग बाजी नहीं करना है मुझे, बट ये आपको भी अनुभूति होगी इस बात की, जितना आप उसमें खोजेंगे उतना उसमें उसके अंदर डूब के ढूंढेंगे वो मिलते जाएगा, और मिलेगा और मिलेगा और मिलेगा. आई वॉज वेरी लकी टू मीट पंडित अजय चक्रवर्ती जी लास्ट वीक व्हेन आई वाज इन कोलकाता. और वो भी वही कह रहे थे कि उनका एक शागिर्द आया था, ऐसा बैठा था सामने, बोला पंडित जी गुरु जी मुझे कॉन्सर्ट है और मुझे सीखना है, बंदिश में ये गा रहा हूँ तो मैं गाऊंगा. तो पंडित जी भी, और मुझे लगा कि यार ये ऐसे कैसे बात करे इतने बड़े आदमी से, लेकिन उन्होंने वो रिश्ता बनाया हुआ है स्टूडेंट से. हाँ हाँ तो गा सुना. तो बोले नहीं क्या नो क्यों ईगो दिख रहा है तुम्हारा, बोले मैं गा रहा हूं. जरूरत ही नहीं है, बिहार का रस ही अलग है. तो उन्होंने फिर शुरू किया सा बजा लिया उन्होंने, मैं तो गा नहीं सकता, बट वो उनके वॉइस में तो और भी ऐसा एकदम असर, और एक एक सुर ऐसा एकदम तीर की तरह लग रहा है हर एक जगह पे, और उसका डायनामिक वॉल्यूम कंट्रोल, ये सारी बातें अगर गाने में आ सकती है तो हम बांसुरी में क्यों नहीं ला सकते. वॉल्यूम कंट्रोल एवरीथिंग दैट इज पॉसिबल इन द वॉइस इज पॉसिबल इन द इंस्ट्रूमेंट एक्सेप्ट शब्द लिरिक्स वर्ड्स नॉट पॉसिबल, बट यू कैन फाइंड अ वे अराउंड इट टू मेक इट साउंड लाइक द वर्ड. तो इसमें एक छोटा सा एक अभी मेरा करंट वो प्रोसेस चल रहा है इसमें ढूंढने की, कि अभी भी नई पुरानी आदतें नहीं गई हैं. तो जैसे फॉर एग्जाम्पल साजन मोरे घर आया, साजन मोरे घर आया, बांसुरी में कितने सारे साउंड हो सकते हैं. हम अक्षर और स्वर जो होते हैं लैंग्वेज में उसको लेट अस ट्राई एंड रिप्लिकेट दैट हियर एंड लेट्स सी. अगर मैं देखूं सा सा जन का सा, अब मैं बजाते बजाते अगर मैं सा बोलूं तो क्या आएगा, तो सारा तो नहीं आने वाला भी, सा तो आ गया, ट आ सकता है, त आ सकता है, त के तहत द न फिर ध थ, ये सारे जितने आप टंग से आप साउंड निकाल सकते हैं, ट ठ ड ढ ण त त थ, और एक ठ एक ठ भी आता है जुबान पूरी तरह बाहर निकल के जो आता है जहाँ पे उछाला में हम प्रयोग करते हैं जिस चीज़ का. तो स्ट्रोक में इतने सारे पॉसिबिलिटीज हैं. इसके अलावा आप म प भी बजा सकते हैं, इसकी टोनालिटी अलग आती है, हमको अभी ऐसे सुनते वक्त ऐसे ही लगेगा, पर इसकी टोनालिटी अलग आती है. देखिए उसका एक सॉफ्ट अटैक आ जाता है, फिर पूरा भी आ गया, सा तो आ ही गया. तो इतने सारे साउंड्स पॉसिबल हैं. ये जरूरी नहीं है कि आप पूरे बंदिश आप मुंह से बोलते जाएं और बजाते वक्त, बट यू कैन फिगर आउट अ वे टू एक्सप्रेस दोज वर्ड्स थ्रू साउंड ऑन दिस साइड ऑफ द इंस्ट्रूमेंट. यहां आया फिर अगर आप गा सके तो बहुत अच्छी बात है, ना भी गा सके तो आपके अंदर सुर की समझ तो है. अब यहां पे मोरे मोरे कर मोरे, अब मैं मो बारीकियां देख रहे, वॉल्यूम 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 फेड इन हो गया, मोरे सागरगा रे पे स्ट्रोक आएगा, मो रे शब्द का जहां पे स्ट्रोक आया वहां पे टंगिंग का स्ट्रोक, मोरे घर रे
में पहली वाली बात ये जो है ना, अगर आप कोमल गंधर्व में इसी चीज का रियाज करो, यहां उसका प्रयोग आ गया। ये जो है ना, हम करते हैं ना, जो गलत आदत, ये अच्छी आदत है अगर हर जगह घर पाओ तो वही है। रेसा नहीं सर, रेसा सर हर जगह हो सकता है। शब्द प्रदान एक ख्याल बजाने के वक्त, तो ख्याल बजाने के वक्त एक हमारे इंस्ट्रूमेंट प्लेइंग में ना एक दिक्कत होती है कि वहां भी वो बोल अलाप करते हैं, स्वर अलाप करते हैं, और दोनों की अगर फ्रेजिंग, जो मेलोडिक फ्रेजिंग अगर सेम भी हो ना, तो सुनकर आपको वो रिपीटेटिव नहीं लगता, क्योंकि बोल है फिर स्वर है। इंस्ट्रूमेंट में आप वो व्यक्त नहीं कर सकते, आप लिमिटेशन आती है वहां पे। सो इफ एनीबडी कैन फाइंड आउट अ वे टू ओवरकम दैट लिमिटेशन एंड प्ले द सेम फ्रेज लाइक अ बोल अला एंड लाइक अ बोल सरगमाला स्वर अला, प्लीज लेट मी नो। This could be a part of your lifetime project. कभी याद आ जाए कि इसके बारे में इसके ऊपर काम कर लूंगा तो प्लीज करके मुझे बताइएगा, क्योंकि मैं भी ढूंढ रहा हूँ उस चीज को, इस लिमिटेशन को ओवरकम करने की। सेम थिंग विद बोलतान, फिर तान, आकार में तान। बोलतान में आप बोल बीच बीच में ला सकते हैं। शैली का स्टडी होना बहुत जरूरी है। अगर गायकी हम बजाना है तो गायकी का स्टडी होना जरूरी है, फिर जाके आप वो शैली बजा पाओगे। तो बहुत सीधी सी बात है, इसमें अगर सेब खाने हो तो मैं केले लेके नहीं खा सकता, सेब, सेब का स्वाद तो नहीं आएगा मुझे, वही बात होगी। एनीथिंग एनीबॉडी एट दिस स्टेज? हाँ, क्या बढ़ता है स्पिंगर की स्पीड? सबसे पहले तो जल्दबाजी ना करें, अब मुझे बायां कदम रखना है फिर दायां कदम रखना है, अब
दोनों एक साथ रखूंगा तो है। तो अभी किसी भी चीज की स्पीड बढ़ाने के लिए एक बहुत आसान तरीका मुझे मिला। सबसे पहले स्लो बजाइए उस चीज को, उस चीज के कण को ढूंढिए, उसके हर हर छोटी छोटी चीजों को उसके अंदर ढूंढिए। अभी अगर सीधा सीधा बजाना है आपने बजाइए, ये बजाया आपने और आपने उसमें स्ट्रोक डाला है हर हर नोट पे, ठीक है। अभी आपका हो क्या रहा है, ये हो रहा है आपका, उंगलियां होंठ से ज्यादा तेज जा रही हैं, जाओ उसी स्पीड से रही है, लेकिन लेट रिएक्शन हो रहा है यहां पे। यू रियलाइज दिस व्हेन यू आर प्लेइंग, प्ले गलत बजा के देखो लेकिन उसके अंदर के कण को ढूंढो कि हो क्या रहा है यहाँ पे। आपकी उंगली जल्दी पहुंच रही है साफ है या अगले नोट पे, और आपका होंठ बाद में रिएक्ट कर रहा है। आप फास्ट भी बजा रहे हैं तो होंठ उसी स्पीड से रिएक्ट कर रहा है क्योंकि पीछे पीछे चल रहा है, उसके साथ नहीं चल रहा, बस यही दिक्कत है ना। सिंक्रोनाइजेशन टूटा ना तोड़े, ना तोड़े बगैर उसको आप 50 से 60 बार बजाइए, जहां पे सिंक्रोनाइजेशन टूटा नहीं है एक बार भी। अगर एक बार टूट गया तो आपकी बारी वापस पहले से काउंटिंग शुरू, 6-7 घंटे में हो जाता है। हाँ हाँ, 10 टूटा ही नहीं है क्योंकि वहां कहीं में गड़बड़ हो गई तो वापस एक से शुरू कर दूंगी। 80-90-100 ऐसा नहीं गिनती, ठीक है। तो उसमें क्या, दिस इफ यू डू इट यू विल डेफिनेटली सक्सीड, आई एम टेलिंग यू दिस, आई गारंटी यू दिस मच, विदाउट एनी ब्रेक। अभी आपने 9 बार 10 बार बजा लिया विदाउट ब्रेक और 11वीं बार आपका हो गया तो आप एक से गिनती शुरू, सिंक्रोनाइज जहां स्ट्रोक वहीं पे होंगी। अगर नहीं इस पेड़ में भी नहीं हो रहा तो एक एक नोट करके बजाइए, यहां पे क्या हो रहा है, मैं उंगली पहले रख लेता हूं फिर मैं साउंड कर रहा हूं। अब मैं इसको कंटिन्यूअसली दो दो नोट करके देखिए, फिर इसकी स्पीड बढ़ाइए, फिर फाइनली जाके वो कहीं जाके यहाँ तक आ सकती है, उसके आगे भी जा सकती है जितना आपको, बट एक एक स्पीड में आपको 50 से 60 बार कम से कम बजाना है। मैं 60 मेरे गिनती के हिसाब से कह रहा हूँ, आपके अनुभव में आपको 30 भी लग सकते हैं या 100 भी लग सकते हैं, पर जब तक वो परफेक्टली नहीं आता उसको उसी स्पीड में बजाइए। एक बार वो स्पीड में बैठ गया फिर उसकी लय थोड़ी सी बढ़ाइए, उस वक्त कॉन्फिडेंस आता है कि आज तो मैं फिल्म लेके ही जाऊंगा इसको। आज वो फिल्म देखने नहीं आएगी, वो तो टीवी एडवर्टाइजमेंट भी नहीं देखेगी आपके साथ, उस दिन उतना समय निकालने के बाद आपके अंदर ये आएगा कि मैं आज इसके इसके भी और फास्ट बजाऊंगा, नहीं होगा। वो फ्रस्ट्रेट करने वाली बात है, लेकिन जितना आप ज्यादा फ्रस्ट्रेट होते जाओगे उतना आप कम फ्रस्ट्रेट होते जाओगे क्योंकि वो खुलने लगेगी बात। अब इसमें और एक चीज, गमक, क्योंकि ये सीधा ये हम कभी शायद कहीं पर भी नहीं बजाएंगे, हम बजाएंगे ये ना फिर फाइनल, यही बजाएंगे ना फाइनली, तो इसका रियाज कर लो। गमक कहाँ गया, ये सितार से आता है गमक, जो सितार की गमक थी वो, यहाँ पे और ज्यादा तकलीफ इसलिए होगी क्योंकि ऊपर सा से रे मींड, रे से नी जंप, ऐसा नहीं आता वो,
ये आएगा गमन। So, उसके आगे फिर यू विल कीप गेटिंग द मोर यू प्ले द मोर यू विल फाइंड इट। ये आपका जो अभी जो टूट रहा है ना सिंक्रोनाइजेशन, इट्स ओनली बिकॉज यू आर रशिंग। आपको वो स्पीड में बजाना है, वो आपका उद्देश्य जरूर है, लेकिन अगर आपको दिल्ली जाना है तो आप यहाँ से दिल्ली तक का सफर भी तय करोगे ना। वो स्टार ट्रेक की घड़ी थोड़ी दिल्ली बोल दिया दिल्ली पहुंच गया, वो बात है। ट्राई करके देखिए, होपफुली इन द नेक्स्ट मंथ यू विल बी एबल टू अचीव व्हाट यू आर ड्रीमिंग। एनीथिंग एनीबॉडी, आई वुड रादर शेयर माय एक्सपीरियंसेस विद यू देन यू नो। सुनना तो है ही, मैं मुझे भी बजाना है, लेकिन किसी के मन में कोई भी डाउन जो भी हो, वो ज्यादा गुरुजी हैं, लेकिन मेरी तरफ से मुझे जो मेरे दिमाग में जो जो चीजें खुली हैं मैं वो बताने को। आप या तो शर्मिले हैं, या आपने सुनी ही नहीं मेरी बात, या कुछ और है शायद। नहीं ठीक, वही करते हैं। तेरे प्रॉब्लम है जो स्टूडेंट में हिटिंग प्रॉब्लम जो सत्राहट के बाद आती है माइक में बजाते टाइम, उसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है? एक तो अच्छी बांसुरी का होना बहुत जरूरी है। कितने हम क्या करते हैं, अफोर्ड नहीं कर पाते, तो हम बांस की एक फिनिश होती है, और इसी में मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। लेकिन दोनों मेकर्स बहुत ही अच्छे हैं, ये हर्षवर्धन जी की फ्लूट है और ये मेरे एक बहुत अच्छे मित्र आनंद धोत्रे की फ्लूट है, जो बज बज के ये 20-22 साल हो गए इस फ्लूट का मेरे पास। अब ये जब नया नया मेरे पास आया था तो ये ऐसे बजता था, तो एक तो मेकर और फिर ऊपर से प्लेयर, फिर आती है बात समय बिताने की। इंस्ट्रूमेंट जितना बजता है उतना सीजनिंग हो जाता है उसका, और उतना उसका साउंड पकते जाता है और वो अच्छा होते जाता है। ये Everything boils down to the amount of time we spend with the instrument. Basically, it is that. And कच्चे बांस की बांसुरियाँ बहुत बिकती हैं और बहुत सस्ते बिकती हैं, but actually देखा जाए तो अच्छा making, अच्छे finish और अच्छा seasoning, मुझे बताया गया है कि before you actually even take the कच्चा बांस to start polishing and मतलब 12 साल उसको seasoning के लिए रख देना पड़ता है। अब 12 साल के लिए नया फ्लूट मेकर तो बेचारा वेट नहीं कर पाएगा, तो बनाते जाएगा, उसके पास स्टॉक खत्म हो जाएगा, फिर वापस सीजन वाली बांस बांस तो उसके पास होगी ही नहीं फिर। सो यू हैव टू गेट योरसेल्फ गुड इंस्ट्रूमेंट्स फर्स्ट, और जब आपके पास इंस्ट्रूमेंट्स अच्छी आ जाए तो फिर उसके बाद फिर वो बज बज के वो पकता है उसका साउंड, जो कहते हैं ना पनपता है उसका साउंड, तो फिर वो एक हद तक। और एक ये हर्षवर्धन जी हैं जो जवारी करते हैं बांसुरी में, ये बात मुझे भी अभी अभी नहीं मिली है सीखने। काफी लोग जानते हैं उस चीज को, मैं नहीं जानता था कि मैं हर्ष जी के पास जा नहीं पाया, मैं भी अफोर्ड नहीं कर पाता था। इस बार मैं दिल्ली गया ऐसे ही गाड़ी लेके, तो रैंडमली उनके पास चले गए, तो उन्होंने बोला कि मुझे प्लेयर के हिसाब से मुझे मैं बांसुरी बजाता हूँ बनाता हूँ, आप ऐसे ही आए हैं तो इनमें से कुछ अगर जो आपको अच्छी लगे तो आप ले जाइए, क्योंकि लेकिन इसमें मेरी गारंटी नहीं आपको सुनने और लिखने लेना मिले, क्योंकि प्लेयर के हिसाब से मैं ट्यूनिंग करता हूँ फ्लूट की। तो उसमें जवारी मुझे पता चली है कि ये यहाँ पे ना एक तरीके का वो शेव ऑफ करते हैं जहाँ से वो विंड और ज़्यादा ईजिली स्मूथली पास हो। तो आई एम वेरी हैप्पी नाउ, इट्स अ मच क्लीनर स्वीटर साउंड, दोनों ऑक्टेव्स में उतना ही स्वीट आता है। उसके अलावा गुरुजी बोलते थे कि फूंक में ना कंजूसी करो, फूंक के जोर पे नहीं, फूंक में कंजूसी, होंठ को इतने नजदीक ले आओ कि ऐसा लगे कि बस वो बंद ही है। अगर खुल जाते हैं ज्यादा तो हवा ज्यादा पास होता है, और उतना उतने हवा की जरूरत नहीं है साउंड के लिए, जितना हवा साउंड प्रोड्यूस करता है बाकी हवा फुस तो वो आवाज आती है उसकी। फूंक में अगर आप कंजूसी कर लो, होंठ अगर इतने नजदीक ले आओ, अब वो मैं आपको पोजीशन चेंज करने नहीं बोला, बट ये आप ट्राई करके देखिए,
try to close the aperture. Aperture जानते हैं आप, कैमरे के जो aperture होता है, same ही भी aperture. Aperture को close करके देखिए, शायद sound में आपको कुछ difference मिले. और वो experiment करके ही आएगा, जैसे हमने पहले शुरुआत में sound produce किया था, जितना experiment करना पड़ा, शायद उससे थोड़ा कम, but उतना experiment करके आप sound में आप change ला सकते हैं. ऊपर के octave में भी वही चीज़ है, नीचे के octave में भी वही चीज़ है. Back to the same thing, square one. Spend time with the instrument. I really cannot assert on that enough, ever. So, or kuch.
I'll interrupt that here. Kan kan. ये है, सुनाई क्या दे रहा है? माँ पापा, माँ पापा सुनाई दे रहे हैं। हम क्या करते हैं, ये कर लेते हैं हम, क्योंकि आसान है, स्ट्रोक है, आसान है। लेकिन अब आ आ आ तीन नोट्स में छह पोजीशंस आ रहे हैं, आ आ आ गमा गमा गपा। अब ये प्योर कोमल गंधार भी नहीं है, जब माँ के पहले जो लग रहा है आ आ सा से भी हो सकता है, रे से भी हो सकता है, वो अज्ञात स्वर है वो। आ आ आ, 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 आ लास्ट वाला तो पंचम तक जा रहा है, उसी जगह से म मध्यम पे दो बार और पंचम पे। अब कारण है क्योंकि आपने उस पे ध्यान नहीं दिया है, आप इस उंगली से बांसुरी को पकड़ने में लग गए हो, लगता गिर जाएगा। क्यों गिरेगा भाई, क्यों गिरेगा? ये उंगलियां तो बजाने के लिए, उंगलियों से आप पकड़ोगे, यहाँ आपका फिक्स हो गया, ये उंगली अभी खुलेगा ही नहीं, ये लूप के ऊपर उठता ही नहीं है। ये मैंने बहुत गौर किया बच्चों में, ये इंडेक्स फिंगर जो है, आप अगर राइट ही है तो आपका लेफ्ट इंडेक्स फिंगर, यहाँ अगर चिपक जाए तो आपने यहाँ ये पूरे पॉसिबिलिटीज को खत्म कर दिया, इसको बांध के रख दिया भैया, इनको खोलिए आप तो खोलेगा पॉसिबिलिटी। अब कल कोई पूछ रहा था कि इसमें कर्नाटिक म्यूजिक का कितना टेक्निक अप्लाई होता है, एक हद तक होता है, लेकिन वो कर्नाटिक म्यूजिक का टेक्निक नहीं है, कि गायकी को उसका क्या बोलते हैं, उसको विश्लेषण कहते हैं, क्या शब्द होता है, उसको डिसेक्ट करके उसके जो स्वर स्थान हैं उनको पकड़ो। ये कोई फिक्स पोजीशन है ही नहीं किसी चीज का, श्रुति का खेल है, श्रुति में बसता है। Thank you.
वही चीज थोड़ी देर पहले कठोरता बढ़ जाती है, इसको सॉफ्ट रख के बात से कष्ट होता है कि यार बताना पड़ता है, और भी काम होते हैं मैं मानता हूँ, सभी के सभी उम्र में सभी स्टेजेस में लाइफ में हमें और बहुत सारे महत्वपूर्ण काम होते हैं, लेकिन ये काम होगा तो वो काम हम कर पाएंगे, उसकी क्षमता रख पाएंगे। ये अगर काम नहीं होगा तो फिर हमें इसको छोड़ के वही काम करने चाहिए। आई एम बीइंग अ लिटिल ब्लाइंड ऑन दिस वन, बट देयर इज नो एस्केप। अगर हम इस समय का, इस जगह का, ऐसे गुरुजनों का हम अगर लाभ ना उठा पाए तो हमें जीवन में कुछ और काम, कुछ और कोई और पेशा चुन लेना चाहिए। ये पेशा नहीं है, इससे आप पैसा नहीं कमाओगे, मैं ये आपसे बहुत गारंटी देता हूँ कि इसमें ये फ्रीलांस करके पैसा कमाना नहीं होगा इसमें। और आपको अगर सक्सेस चाहिए इंडियन आइडल में जैसा होता है तो आप इंडियन आइडल में जो काम होता है वो काम करिए, ये काम मत करिए। ये साधना का काम है, ये तपस्या का काम है। ये काम करने के लिए आपको इस बात की तैयारी रखनी है कि आपको अगर कोई सक्सेस मिलने वाला है, जो भी थोड़ा बहुत सक्सेस आप जिस आपके मेजर के हिसाब से सक्सेस जो होगा वो आपको 60 साल की उम्र में मिलेगा, तब जाके आप इसके आगे बढ़ें। और मैं आपको मायूस नहीं करना चाहता, ये मेरा उद्देश्य नहीं है। मैं आई एम ट्राइंग टू एनकरेज यू or to for you to see how important it is to spend an entire lifetime with the instrument for you to get anywhere you want to get. And usi chakkar mein main bhi laga hu, aap puchoge gaadi chalane 15 ghante 20 ghante aap ek din ka gaadi chala rahe ho, baase ka bina ho main steering pe bhi riyaz kar lena thoda left hand right hand karke na aise se, aur meri automatic gaadi hai तो उस पे वो इसका आता है अपना वाइपर का। तो चैलेंज ये है कि लेफ्ट हैंड में चैलेंज ये होता है कि वाइपर का वो जो लिवर है ना वो पीछे नहीं जाना चाहिए, और उसमें से वो वाइपर का फ्लूइड नहीं आना चाहिए। ये चैलेंज है क्योंकि क्या होता है कितनी बार हम इस पे जोर देते हैं, लेफ्ट हैंड पे जो स्ट्रांग हैंड होता है ना इस पे जोर देते हैं, इसको कसके पकड़ने की नहीं चाहिए जरूरत है। कितना 40-50 ग्राम इसको कितना जोर लगता है, वो ही गर्लफ्रेंड वाली बात, उसका हाथ आप थोड़ी ना अपने कस के पकड़ोगे, टूट जाएगा वो तो, कुछ इतने प्यार से पकड़ोगे उससे।
क्योंकि वो हाँ मैं समझ गया, रिजिड इसलिए होते हैं, ये उल्टा उल्टा बात, इसी का उल्टा देखे आप नजरिया। आपने क्या बोला अभी क्यों? हाँ, तो लेकिन वो गिरने के लिए आपको जिस उंगली से आप बजा रहे हैं उस उंगली से तो मत पकड़िए। चार, ये तो मेरे लिए दो एक्चुअली आइडियली दो काफी होने चाहिए। वो गिर सकता है एक हद के बाद, लेकिन यहाँ से ये बाहर जा रहा है, फिजिक्स यहाँ से ये प्रेशर बाहर जा रहा है और यहाँ से ये प्रेशर अंदर खींच रहा है, ठीक है ना, फिजिक्स। बाकी इसका वेट है, अब मैं इसको बाहर से ज्यादा प्रेशर मारूं तो फ्लूइड ऊपर उठ सकती है, जहां पे इसका वेट बैलेंस उस तरफ हो सकता है जहां गिरने की ज्यादा संभावना है। अब ज्यादा इस तरफ खींचो तो मेरे लिए ये आसान पड़ जाता है पकड़ना। अब एक तो हम कभी बांसुरी को ऐसे पकड़ेंगे ही नहीं, क्योंकि इसके पीछे यहाँ पे एक फल्क्रम होता है हमारे जॉ का। अब इससे ज्यादा और क्या रिइंफोर्समेंट चाहिए आपको? आपने अंगूठे से बांसुरी को अपनी तरफ खींच रखा है और यहाँ से आपका चेहरा जो है उसको पकड़ रहा है और उसको फाइनल सपोर्ट दे रहा है यहाँ से, इस उंगली से। और ये तभी ये पोजीशन आता है जब आपने सारे के सारे होल्स ओपन रखे हैं। गिरने का सवाल ही नहीं उठता, आपका राइट हैंड तो यही है, बाहर की तरफ गिरे तो यहां से पकड़ लेना, अंदर की तरफ गिरे तो हाथ के अंदर ही गिरता है, वो गिरने का सवाल ही नहीं है। पहली बात तो अगर आपने इसको बैलेंस सही किया हुआ है तो गिरने का सवाल ही नहीं है। सीधी सी बात है, अगर अब मैं साइकिल रिक्शा से आया, तो साइकिल रिक्शा में अगर चेन अगर वो पूरे 360 डिग्री न घुमाता तो उसके उसके साइकिलिंग में एक स्मूथनेस, एक फ्लो नहीं आएंगे। अब उसकी चेन अगर यूं जाके अटकती रहती है, उसको अगर यूं लंगड़ाई चलाना पड़ता, कैंची जैसे चलाते थे, अगर वही चलाना पड़ता तो उसके फ्लो में कितनी बाधा आती होगी, सोचिए आप। तो ये रिजिडिटी यहाँ से नहीं पकड़ना प्लीज। यहाँ से आप क्या कर रहे हो, अपने आप को बांध रहे हो, इस उंगली से कोई काम नहीं कर पाएंगे। इसको खोलिए, भले आप थंब रूल ना यूज करें, थंब रूल तो और भी चैलेंजिंग बात होगी, तो हाथ ही निकल गया पूरे बांसुरी से। ये तो पूरा हाथ ही खेल रहा है बाहर निकल के, तो ये तो डेंजर हो गया, बात कभी भी गिर सकता है बांसुरी, तो फेविकॉल लगा, ऐसे नहीं होता ना। तो आप प्लीज इस उंगली को खोलिए, ये जो इंडेक्स फिंगर है, अगर आप लेफ्टी हैं तो राइट हैंड के इंडेक्स फिंगर को खोलना पड़ेगा, सेम थिंग विद राइट हैंड, वो बहुत जरूरी है, उस पर काम करना बहुत जरूरी है। और एक चीज, बहुत लोग बांसुरी को यूं पकड़ते हैं, ये भी एक तरीका है और बचता भी है, क्योंकि इसी की रियाज हो चुकी है आपकी हाथ की। लेकिन ये जो पोजीशन है ये सबसे ज्यादा आसान और फ्लेक्सिबल हो जाता है होल्डिंग के लिए। दोनों हाथों में वही पोजीशन, मतलब पहले दोनों उंगलियों में बीच का जो सॉफ्ट पैड है ये, और तीसरी उंगली में टिप, सेम विद बोथ हैंड्स, दिस हैंड आल्सो। तो ये क्या होगा, हाथ खुलने में और आसान हो जाएगा, फ्लेक्सिबिलिटी हो जाती है बात। एंड देन फिर तो अगर पंचम का होल यूज करें तो उसमें आप कुछ नए प्रयोग ढूंढ निकालें और लोगों को बताएं। ये जो बात, कुछ भी बच सकता है, फिर रोक है नहीं किसी चीज में। ये हो गया ना, कोई भी पोजीशन, कोई भी फ्रेज, कहीं पर भी आप यहां के बंधन को अगर आप यहां से आप डिसोसिएट कर दें, इसको सस्पेंड कर दें, इस थॉट को कि ये मेरा सा है, ये मेरा रे है, आप बांध रहे हो अपने आप को, वो बंधन से निकल जाइए, फिर वो अपने आप खुल जाएगा, पूरी दुनिया खुल जाती है उसके बाद। 12 के 12 जगह, 12 डायमेंशन मिलते हैं उसको, फिर
हर चीज से खेलने के लिए, कोई भी फ्रेज हो उस फ्रेज को हर जगह से बजाने की कोशिश की, कोशिश जरूर कीजिएगा। मायूसी होगी शुरुआत में, और अगर आप एक जगह सक्सेसफुल हो गए तो फिर आप और इंक्रीज होंगे दूसरी जगह पे। शुरू वही यमन वाली बात, ट्राई करिएगा शुद्ध निषाद के पोजिशन पर साफ होंगे, यमन बजा के ट्राई करिएगा, या कोमल ऋषभ को सामान के यमन बजा के ट्राई करिएगा। तानपुरा आप कोमल ऋषभ के पोजीशन में मिला लो, अगर ई की फ्लूट है तो एफ में सा मिला लेना, एफ आपका कोमल रे हो गया, और फिर कोमल रे से यमन बजाने की कोशिश कीजिए। ये सिंपल सा एक्सरसाइज आपको मैं देता हूँ, करके देखिए, ट्राई टू बी सक्सेसफुल, ट्राई टू गेट दैट फ्लूडिटी जो आपके सा के पोजिशन से जो यमन बजता है, वही सेम फ्रेजेस आप उसमें सोच के देखिए, आपकी सोच बदलेगी, आपके नए नए फ्रेजेस आएंगे, सोचेंगे आपको वो फ्रेज, फिर वापस आप साफ पे आके वो कोशिश करिए, हाथ खुल जाएगा। आई होप आई हैव मेड सम सेंस टू यू। हां तो है, बट मुझे गलती नहीं करनी और इस जगह पे तो आके तो मुझे गलती करनी है। पूरी तरह से बजा सकता हूँ, स्केल तो वही है, एप्लीकेशन हो रहा है उस चीज का, साथ चेंज करने वाली बात।
अंदर कुमार चतुर्थी का बहुत मैं उनके म्यूज़िक बहुत पसंद करता हूँ और उनके शैली को थोड़ा थोड़ा मैं अपनाने की कोशिश करता हूँ। काफ़ी बहुत मुश्किल है और कहीं पर भी अचानक से ऐसे एक तान लेके आते हैं तीर की तरह, तो बीच बीच में कोशिश चलते रहती है।
चीज बजाएं, हमें हमारा वॉल्यूम कम कर लेना चाहिए। कितने बार ये होता है कि अपने टेंशन में हम उनसे ज्यादा लाउड वॉल्यूम ही बजा रहे हैं कि मुझे मेरा ताल मुझे समझ में आ रहा है, हम उनको सुन ही नहीं रहे, उनको अपना कुछ उसकी बात कह रहे हैं, उसका मजा लेना आना चाहिए ना। अपना वॉल्यूम कम लेकिन ताल मेंटेन करना, क्योंकि आप जब बजा रहे हो तो वो आपके लिए ताल मेंटेन कर रहे हैं। प्रचलित जो धुन जिसको कहते हैं वो तो धुन उसका एक कैटेगरी बन गया है जो हरिप्रसाद जी बजाते हैं धुन। गायकी चक्कर में वो सारा धुन धुन मैंने क्या किया, मैं उसको शिफ्ट करके ठुमरी फिर मैं गजल बजाने लग गया, क्योंकि गजल मेरा सौभाग्य रहा है कुछ सम ऑफ द लास्ट ग्रेट लेजेंड्स पॉसिबल। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आजकल की जनरेशन में व्हाट्सएप फेसबुक से लोगों को फुर्सत नहीं मिलती, यहाँ बैठे बैठे कुछ लोग व्हाट्सएप फेसबुक कर रहे थे, फुर्सत नहीं मिलती क्योंकि वो नहीं गर्ल वो क्या होता है जो दूसरी वाली गर्लफ्रेंड होती है ना जो वो हो गई है अभी और ज़्यादा वक्त लेती है इससे। तो लास्ट ऑफ द सिंगिंग ग्रेट्स के साथ घूमने का मुझे मौका मिला, मेहरी साहब के साथ तो नहीं हुआ, उनका गाना मैंने अरेंज किया है दीदी के साथ वाला, लता जी के साथ, लता जी और मेहरी साहब का एक ही गाना है जो मुझे मौका मिला अरेंजमेंट करने का पूरा म्यूजिक प्रोड्यूस करने का। एनीवे तो हरिहरन जी रहे हैं, उसके पहले गुलाम अली खान साहब थे, जगजीत जी थे, इन लोगों के साथ कुछ साल मुझे बिताने मिला और बहुत उनके गायन शैली गुलाम अली खान साहब की गायन शैली हरिहरन जी के गाना उनका वो तो अलग ही बिड़ापन है, वो कुछ भी गाते हैं किसी भी वक्त, कोई मतलब राग बेस हो सकता है लेकिन वो उसके अंदर वो बहुत ढूंढते हैं, जैज ढूंढते हैं, पता नहीं क्या क्या ढूंढते रहते हैं वो,
तो उनके साथ, और कभी भी वो ना उनके पीछे यहाँ बैठा रहता था, कहता ये पोजिशन थी यहाँ में उसके पीछे, तो कुछ भी कभी भी किसी भी वक्त प्रोग्राम के कोई भी कुछ दान हो गया कोई भी हो गया करके ना ये देखते थे, और उसको बिल्कुल मुंह उतारना पड़ता था। वो कुछ टाइम के बाद चैलेंज हो गया कि अब इस आदमी का गाना मुझे उसको घोलना है, मुझे उसको घोल के पीना है। एक हद तक हो भी गया कि वो कुछ भी गाते थे तो मैं एक तो एक खान साहब की गजल है गुलाम खान साहब की, जो मुझे बहुत ऐसा लगता है कि फ्लूट में बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो काफी ऐसा तोड़ मरोड़ के जिले में करके भी आती है वो पूरी उसकी तर्ज जो है कॉम्पोजिशन अपनी तस्वीर, अपने तस्वीर को आंखों से लगाता क्या किसी आप लोगों ने सुना है वो अपनी तस्वीर को आंखों से नहीं सुना आपने सुना किसी ने और नहीं सुना आपने सुना तो आप परिचित हैं उस धुन से, तो मैं उसको ट्यून धुन जो आप कह रहे हैं मैं ट्यून वो ट्यून बजाऊंगा। लेकिन इस पे आपको क्या क्या नोट लेके आते हैं देखिए,
गाने की शैली, अगर आप उनकी गजल गा रहे हैं, उनकी गजल बजा रहे हैं, तो उनके तरीके का बजाने की कोशिश, उसमें आप अपनी बातें कह सकते हैं, लेकिन वो ज्यादा ऑथेंटिक रहेगा कि आपने अगर उनकी बात कही तो। किसी पर्टिकुलर घराने की अगर आप बंदिश बजाएं, ये इसके ऊपर मैं पीछे लग रहा हूँ कि अलग अलग घरानों की बंदिशों की खासियत क्या है, उनकी गायन शैली की खासियत उसके बेस पे, उस पर आधारित उन्होंने बंदिशें बनाई हैं, उस बंदिश की खासियत, तो उस घराने की खासियत को लेकर उस बंदिश को बजाना, या वो पर्टिकुलर अभी भीमसेन जी का गाना, वो अपने आप में एक इंस्टीट्यूशन है, उनकी गायकी कैसे बच सकती है, ये इसमें अनएंडिंग पॉसिबिलिटी है, जितना खोजने जाओ उतना ज्यादा और मिलते जाएगा। तो दीज आर थिंग्स यू कैन ऑल ट्राई डिफरेंट, देयर इज नो कि किसी एक का वो ठेका ले नहीं रखा है किसी ने कि ये इन्होंने बजा दिया तो बस ऐसे ही बजेगा, ये ऐसा कुछ नहीं है, उसमें उल्टा वो इंस्ट्रूमेंट के घाटे की बात है कि बस एक ही शैली बज रही है। तो आप ट्राई करिए, बहुत और पॉसिबिलिटीज हैं, बहुत सारे, बट बैक टू स्क्वायर वन, वक्त निकालना पड़ेगा आपको उसके लिए, नहीं तो छोड़ के जाएगी।
रूठना तो पहले बार उठेगी, एक हफ्ते बाद बोलेगी चल तू नहीं तो और सही, वो ना करना। सहमति प्रदान की मेरे लिए, आपके लिए और मेरी बड़ी बहन है उनका कहना मेरे लिए आज्ञा है, आग्रह नहीं आज्ञा, मेरे लिए तो आज्ञा है। मैं तो उन्होंने कहा, मैंने एक्चुअली मैंने उनको तकलीफ दी, मैंने कहा सभी का बहुत बड़ा सौभाग्य कि आपको हम लोग सामने से सुन पाए और जो भी हम लोगों में कमी हो और जो भी नॉलेज हो उसको आप देते रहे ऐसे ही। इतना बड़ा मत नहीं है, हम लोग सभी खोज रहे हैं, हम लोग सभी ढूंढ रहे हैं उस चीज को जो शायद समझ बैठे डॉक्टर प्रेमसो सर, इनका बहुत बड़ा सौभाग्य है और आशीर्वाद है, हम लोगों को आशीर्वाद देने यहाँ के लिए आए, और स्वर्णा मैम का भी बहुत बहुत आशीर्वाद है जिन्होंने आपको बुलाया यहाँ पे, और हमारे रजनी सर का भी बहुत बहुत धन्यवाद, और हमारे स्वामी क्या बड़ा धन्यवाद, और अब मेरे बोलने में कुछ त्रुटि होगी तो उसके लिए क्षमा चाहेंगे। ऐसे और करेंगे बिल्कुल बिल्कुल। जो मिला वो आपने लिया। हाँ सर, एक चीज बताना, मैं सर के अंडर रिसर्च कर रहा हूँ और मेरे सुपरवाइजर सर हैं डॉक्टर चंद्रशेखर मित्रा, बहुत अच्छे सिखा रखे सर, मैं इनके अंडर में सर्च कर रहा हूँ, इनसे म्यूजिक के लिए भी सीख रहा हूँ क्या। बस आगे चाहेंगे, आशीर्वाद है आपको तो यहाँ पे समय निकालेंगे तो, इतने सारे बड़े बड़े गुरुजन यहाँ रहे हैं जी, मेरे लिए बहुत बड़ा आशीर्वाद है। मैं सोचा नहीं था जब घर से निकला गाड़ी लेके, ये दिन देखूंगा मैंने नहीं सोचा। थैंक यू वेरी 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 मच। और सर हम सभी से जो भी त्रुटि होगी उसके लिए क्षमा चाहेंगे। अच्छा वो आपने अभी बताया, पहले बताया था मैं यहाँ नहीं बैठा, नीचे बैठा। और साउंड इंजीनियर नरेंद्र मिश्र सर को भी बहुत बहुत धन्यवाद कीजिए, आज उन्होंने साउंड इतना अच्छा अरेंज किया।